अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं आपको ऐसा तरीका बताने लगा हूँ जिससे आप अपने नाम की रिंग ट्यून लगा सकते हैं। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। आपने सिंपली चले जाना यूसी ब्राउज़र में। यूसी ब्राउज़र नहीं है तो क्रोम पे चले जाएं। ठीक है, इधर मैंने पहले ही ना एक लड़की की ट्यून को ली, बादशाह जैसा। इस सॉरी गाइस, इंटरनेट स्लो है, इसकी वजह से वीडियो थोड़ी ख़राब हो रही है।